त्रिएक परमेश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा वो आपके हृदय में निवास करते हैं। इसीलिए आपको कभी भी अपने हृदय को अशुद्ध नहीं करना चाहिए, कभी भी अशुद्ध नहीं करना चाहिए अपने हृदय को। इसे मन में रखें। पहला कुरिन्थियों स्पष्ट रूप से कहता है कि उसका उद्धार नहीं हो सकता यदि वह अपने हृदय को अशुद्ध करता है, और आपकी धार्मिकता फरीसियों से बेहतर होनी चाहिए। इसलिए यदि आप पाप करते हैं तो आप अपने हृदय को अशुद्ध करते हैं, मंदिर को अशुद्ध करते हैं। परमेश्वर यहाँ तक कि शारीरिक मंदिर की अशुद्धता को भी सहन नहीं करता, तो फिर हृदय का मंदिर किस प्रकार का होगा? यह कभी भी सहन योग्य नहीं है। इसीलिए आप परमेश्वर से बातचीत नहीं कर पाते, पवित्र आत्मा की आवाज नहीं सुन पाते। नए विश्वासियों के लिए यदि वे परमेश्वर के वचन का पालन करें तो वो पवित्र आत्मा की आवाज को सुन सकते हैं। लेकिन यहाँ तक कि पास्टर्स, एल्डर्स और लीडर्स जो कोई भी हो, अगर वो हृदय के मंदिर को अशुद्ध करे तो वो पवित्र आत्मा की आवाज को नहीं सुन सकते। और परमेश्वर का क्रोध केवल क्रोध ही है जिसे वो सुन सकते हैं।